पल्मोक्सिलियर सिरप, बार बार खांसी, सांस में टाइटनेस। पल्मोक्सिलियर सिरप के बारे में जानते हो? आइए जानते हैं। बार बार खांसी, सांस की टाइटनेस। पल्मोक्सिलियर सिरप के बारे में जानते हो? मेन कंटेंट। पल्मोक्सिलियर सिरप एक ब्रोंचोडिलेटर प्लस मुकोलाइटिक कॉम्बिनेशन होता है। ये खांसी, चेस्ट कंजेशन और सांस की दिक्कत में मुकोस को पतला करके निकालने में मदद करता है। अस्थमा, ब्रोंचोटिस या वेजिंग जैसे कंडीशन में डॉक्टर इसे प्रिस्क्राइब करते हैं। सेफ्टी हर पेशेंट के लिए सेम नहीं होता। बिना डॉक्टर की सलाह के यूज़ ना करें। आखिरी बार, वीडियो सिर्फ अवेयरनेस के लिए है। लाइक, शेयर और फॉलो फॉर मेडिसिन अवेयरनेस।